गार्ड क्या कर रहा है? गार्ड क्या कर रहा है? कुत्ते के साथ तेरी माँ चोद दूंगा मैं। अबे ओ लिमिट में बात कर ले, समझ में आ रही है? बताऊँ अभी तेरे को ज्यादा माँ बहन निकल ना, तेरी माँ बहन को के ऊपर आ जाऊंगी मैं। मतलब कभी तेरे बुला बुला ऐसा बुला ऐसा कर बुला करवाता हूँ तू कर तू कर क्या करेगा क्या करेगा के लोड़े क्या करेगा कर ले अब तेरा पता चल जाएगा। ठीक है तू भी कर मैं भी देखता हूँ। फोन क्यों स्विच ऑफ कर रखा था? मैंने क्या फोन ऑफ करा? फोन क्यों स्विच ऑफ कर रखा? मेरा भाभी लगा रहा हूँ बहन के लोड़े। अभी तुझे पता तेरी मैया सोचता हूँ मैं भी। अभी किसकी बात